और क्या हाल है दोस्तों, मेरा नाम अमित पाल। आज हम आ रखे कावासाकी चंडीगढ़ और ये है सुपर बाइक्स का शोरूम। अगर आपने कोई भी कावासाकी की बाइक बाई करनी तो आप यहाँ पर आ सकते हो। तो आज हम रिव्यू करेंगे निंजा 300 का। ये है निंजा 300 BS6 और इसमें BS4 से काफ़ी अपग्रेड आ गया, काफ़ी यूनिक सी हो गई और कलर स्कीम काफ़ी अच्छी आ गई इस बार। और इसमें 3 कलर वेरिएंट्स आ गए हैं। तो अभी बात करते हैं इसकी स्पेसिफिकेशन की। इसमें आपको मिलती है 38 bhp विद 26 Nm टॉर्क और जो फ्रंट टायर है वो है 110 mm और जो रियर टायर है वो है 140 mm। तो बाइक सीधी सी बात है, स्पोर्ट्स बाइक है ये और इतना भी एग्रेसिव पोस्चर नहीं है, बहुत एग्रेसिव नहीं है और काफ़ी अच्छी टूरिंग कर सकते हो आप इसके ऊपर। और अगर आप इसका मीटर कंसोल देखें तो काफ़ी प्यारा है, काफ़ी यूनिक है। तो इसमें हाफ एनालॉग और हाफ डिजिटल मीटर मिलता है। यहाँ पर अपना RPM है और यहाँ पर अपनी स्पीड शो हो जाती है। और हैंडल इसका आप देख सकते हो, बॉडी पोस्चर एकदम मतलब कह लो बहुत कंफर्टेबल है, आपकी बॉडी एकदम सीधी रहेगी। आप इसके ऊपर लीन भी कर सकते हो, थोड़ा एग्रेसिव भी अपने आप से बैठ सकते हो। बट इसके ऊपर आप कहीं पर भी ट्रैवल कर सकते हो, आपको ज़्यादा पेन नहीं होगी बैक के ऊपर, क्योंकि तरह के टूरर भी है ये और स्पोर्ट्स बाइक तो है ही है, ठीक है, स्पोर्ट्स रेसिंग बाइक है। तो आपको इसकी लुक दिखाई देते हैं, प्रॉपर लुक कि कैसे दिखती है ये वाली बाइक। और फ्रंट में इसमें LEDs मिल जाती है और बिल्ड क्वालिटी तो प्रीमियम है, काफ़ी प्रीमियम है, काफ़ी हाई वो बिल्ड क्वालिटी है। ये इसका विंडशील्ड, इसके मिरर्स, ठीक है, और काफ़ी हार्ड है और काफ़ी इजीली ओपन हो जाते हैं। और इसकी विजिबिलिटी बहुत अच्छी है क्योंकि मिरर्स काफ़ी बाहर को है, तो आपको रियर का व्यू काफ़ी अच्छा आएगा। और ये इसके हैंडल बार्स, इसका पुली कंसोल, टैंक, फ्यूल टैंक और ये इसका एग्जॉस्ट, आपको इसके एग्जॉस्ट नोट भी सुनाएंगे अभी। और ये इसका 300 cc का इंजन जो कि है लिक्विड कूल 6 स्पीड गियर बॉक्स के साथ। इसमें आपको मिलती है फ्रंट डिस्क और सिंपल टाइप शॉकर मिलते हैं, UHD नहीं है, सिंपल एकदम। और अंदर आपको 2 सिलेंडर दिख जाएंगे, इसके 2 पाइप्स दिख जाएंगी, जिससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि ये 2 सिलेंडर बाइक है ये। और पिलियन के लिए सीट तो थोड़ी सी ठीक है, अगर आपके पीछे लाइट वेट पिलियन बैठता है तो उनके लिए एकदम ठीक है। अब इसमें आती है पिलियन हैंड ग्रिल, उसमें पिलियन को भी कंफर्टेबल होता है, पिलियन ग्रिल को पकड़ के बैठ सकता है, वो आपको एज एसेसरी मिल जाती है और काफ़ी अच्छी लगती है वो भी। वो अपनी पर्सनल चॉइस, आपको अच्छी लगती है नहीं लगती, बट प्रैक्टिकल बहुत है वो पिलियन के लिए। तो इसका नॉर्मल है बाइक की तरह हैंडल बार है, हाई बीम, लो बीम, इंडिकेटर, हॉर्न, किल स्विच, सेल्फ स्टार्ट, क्लच और फ्रंट ब्रेक, और इधर है अपनी रियर ब्रेक। मेरी एडवाइस तो यही रहेगी, अगर आप कल को सुपर बाइक्स के ऊपर शिफ्ट करना चाहते हो, आपके पास पल्सर है या आपने ड्यूक चलाई है, तो आपको मेरे हिसाब से तो इससे स्टार्ट कर सकते हैं निंजा 300 से, क्योंकि 2 सिलेंडर बाइक है, ठीक है, 300 cc है। एक आपको आइडिया हो जाएगा आपकी आने वाली जर्नी के लिए कि फ्यूचर में आप कौन कौन सी बाइक के ऊपर अपग्रेड कर सकते हो। मैं तो आपको ये रिकमेंड करूँगा कि एकदम से आप सुपर पावरफुल बाइक के ऊपर शिफ्ट ना हो, आप स्टार्टिंग इसके ऊपर कर सकते हो। और काफ़ी पावरफुल बाइक है, आपसे मतलब ये नहीं सोच सकते कि छोटी बाइक है, 300 cc है। ये 2 सिलेंडर बाइक है 38 bhp, जो कि काफ़ी ज़्यादा होती है। स्मूथनेस तो नेक्स्ट लेवल है इसकी। तो आपको इसका टेस्ट राइड रिव्यू भी देंगे, दिखाएंगे कैसी बाइक ये फील होती है, क्या इसका आउटपुट है। तो देख लेते हैं इसकी टेस्ट राइड। हम टेस्ट राइड लेंगे निंजा 300 BS6 और अपना रिव्यू बताते हैं आपको कैसा रिव्यू है। पावर बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा। मैं क्या ही बताऊं, मतलब मैंने पहले भी चला रखी है ये वाली बाइक, और यार ये वाली बाइक ना प्यार है, ऐसे बताऊं, मतलब बस थ्रोटल देना आपको और बाइक बुलेट की तरह। और ब्रेकिंग इसकी बहुत प्यारी है, बहुत सॉफ्ट है।
गाइस बहुत रो पावर है इसके अंदर और काफ़ी सॉफ्ट है इंजन इसका, काफ़ी सॉफ्ट है, काफ़ी स्मूथनेस है और मतलब सही है यार, मतलब कब 100 पार कर जाए पता नहीं चलता इसके अंदर। काफ़ी अच्छा लगा बाइक चला के, काफ़ी स्मूथ पावर है, काफ़ी रो पावर है इसके अंदर। और अगर आपकी कोई भी क्वेरी है, आप कावासाकी की बाइक बाय करने के बारे में सोच रहे हो, तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हो, आप आ सकते हो अस्को कावासाकी चंडीगढ़। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।